दोस्तों नमस्कार। आज हम आप पहुंचे हैं नगर पंचायत भड़गांव छत्तीसगढ़ में। हमारे पास श्री, आप अपना परिचय बताएंगे? राधेश्याम केवट। राधेश्याम केवट जी, आपको क्या परेशानी था? हमको था खांसी था। खांसी कितने वर्ष से था? वो 7 वर्ष से। 7 वर्ष से इनको खांसी की समस्या से जूझ रहे थे। तो हमने इनको एक बेनिफिट प्लस दिए हैं। सर, आपको कितने दिन में आराम लगा है, आप बताएंगे? ये मेरे को 25 दिन में आराम दिया 25 दिन में आराम दिया है। कितना % आप अपने आप को अच्छा महसूस कर रहे हैं? 80% हो गया है। 80% श्री राधेश्याम केवट जी को अच्छा लगा है। तो आप जनता को क्या संदेश देना चाहते हैं? जैसे मैं खा रहा हूँ, बोलो बोलो जल्दी बोलो। लोग सेवन कर रहा हूँ, वैसे सभी लोग सेवन करें। चलो ठीक है सर, धन्यवाद।